सो गाइस देख सकते हैं यहाँ पे मेरे पास दो ब्लूटूथ बोर्ड है, एक है क्लास डी एम्पलीफायर के साथ, एक है खाली हमारा ये ब्लूटूथ पैनल है। सो इन दोनों का यूज़ करके मैं एक काफ़ी अच्छा एम्पलीफायर बनाने वाला हूँ। सो इसको अगर हम यूज़ करेंगे तो इसमें हमें इस टाइप का क्लास डी एम्पलीफायर लगाना पड़ेगा। इसमें हमें दो स्पीकर आउटपुट मिलेगा, एक सबवूफर का आउटपुट मिलेगा, और इस टाइप के एम्पलीफायर बोर्ड में गाइस हमें दो खाली स्पीकर का आउटपुट देखने को मिलेगा। सो आप कमेंट करके बताएं कि मैं इन दोनों से बनाऊं या इससे एम्पलीफायर बनाऊं। सो कमेंट करके बताएं, और जल्दी ही इन दोनों पे एक नई वीडियो आने वाली है, तो चैनल पे जुड़े रहें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन भी प्रेस करें।